कफ सिरप खत्म हो गया? टेंशन मत लो, आज हम बना रहे हैं ऐसे कफ ड्रॉप्स जो मार्केट वाले भी बोलेंगे ये तो असली देसी मैजिक है। बस कुछ सिंपल चीज़ें चाहिए। जिंजर का रस यानी अदरक का रस जो खांसी को भगाए जैसे पुलिस देख के चोर। दूसरा, गुड़ चाहिए, हमारा नेचुरल स्वीटनर, बिना साइड इफ़ेक्ट के हीलिंग हीरो। और पिंच ऑफ ब्लैक पेपर, बस थोड़ा ही, नहीं तो गले में आग लग जाएगा। चलो चालू करते हैं ये कड़क काम। सबसे पहले पैन में गुड़ डाल दो और हल्का सा मेल्ट होने दो। अब इसमें डाल दो जिंजर जूस। देखो कैसे गुड़ फॉर्मिंग कर रहा है, जैसे एक्साइटमेंट में हो। बस मीडियम फ्लेम पे 6 से 8 मिनट तक पकाओ, जब तक ये मिक्सचर स्टिकी हो जाए, एकदम कैरेमल जैसा। चेक करने के लिए एक ड्रॉप पानी में डालो। अगर चिपकने की जगह कड़क हो गया तो समझो कफ ड्रॉप रेडी है बॉस। अब जल्दी से मिक्सचर को सिलिकॉन मोल्ड में डाल दो। मैं तो क्यूट क्यूट शेप वाले मोल्ड में डाली हूँ। हार्ट, स्टार और कफ वाले दिल के लिए। अब इसे थोड़ा ठंडा होने दो। 15-20 मिनट में ये सॉलिड हो जाएंगे। बस हो गया घर के बने जिंजर कफ ड्रॉप्स, बिना केमिकल, बिना प्रिजर्वेटिव, फुल हीलिंग पावर के साथ। एक स्टोरेज टिप है, एयर टाइट डब्बे में रखो, 1 हफ्ते तक आराम से चलेंगे। और हाँ, कफ आए या ना आए, टेस्ट के लिए एक ज़रूर खा लेना। तो नेक्स्ट टाइम कफ आए तो मार्केट मत भागना, किचन में ही बना लो अपना जिंजर ड्रॉप रेमेडी। लाइक करो, शेयर करो और कमेंट में बताओ किसने कफ भगाया और टेस्ट एंजॉय किया।